Subscribe to my Bollywood Hearts YouTube channel and press the bell icon for all updates. हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका बॉलीवुड हार्ट्स यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, बॉलीवुड स्टार अजय देवगन और काजोल की बॉलीवुड के एक फेमस जोड़ी में से एक है। वह आने वाली एक फिल्म में अलग अलग रोल निभा रहे हैं। काजोल जहां फिल्म हेलीकॉप्टर इला में मुख्य भूमिका निभा रही है, तो वही अजय देवगन इस फिल्म को प्रोड्यूस कर रहे हैं। कुछ दिनों पहले अजय देवगन ने काजोल की अगली फिल्म का नाम और पोस्टर रिलीज तो किया था, लेकिन उसमें काजोल की एक झलक नहीं नजर आई थी। फिल्म हेलीकॉप्टर इला आनंद गांधी की गुजराती प्ले बेटा कागडो पर आधारित है। शुक्रवार को इस फिल्म का एक और नया पोस्टर रिलीज किया गया है। काजोल ने सोशल नेटवर्किंग साइट पर नया पोस्टर शेयर किया है, जिसमें काजोल लड़की का बना हुआ हेलीकॉप्टर पकड़े हुए उस हेलीकॉप्टर के नीचे एक्टर रिद्धि सेन रस्सी द्वारा लटके नजर आ रहे हैं। दोस्तों, इस फिल्म में काजोल के बेटे का किरदार रिद्धि निभा। बता दें, रिद्धि राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में से पिछले साल सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीते हुए हैं। वह बंगाली फिल्म एक्टर कौशिक सेन के बेटे हैं। रिद्धि ने फिल्मी दुनिया में अपने करियर की शुरुआत 2010 में की थी। इस फिल्म में काजोल एक सिंगल मदर के किरदार में नजर आने वाली है, जो सिंगर बनना चाहती है। माँ बेटे पर आधारित ये फिल्म है। फिल्म हेलीकॉप्टर इला में काजोल रिद्धि के साथ नेहा धूपिया भी अहम किरदार में नजर आएंगी। फिल्म का निर्देशन प्रदीप सरकार कर रहे हैं। दोस्तों, बता दें, काजोल के फैंस को इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार था, लेकिन वही अजय देवगन और काजोल के साथ फिल्म में न होने का भी मलाल है। निर्देशक प्रदीप सरकार की फिल्म को लेकर कहा, यह बेहद इमोशनल कहानी है और मैं इस लेकर काफी उत्साहित हूँ। फिल्म के किरदार काफी इमोशनल है और मुझे उम्मीद है कि दर्शकों को इस खास लगाव हो जाएगा। ये फिल्म 14 सितंबर 2018 को रिलीज होने वाली है। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिए, और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।